हेलो दोस्तों, टेक टू एजुकेशन चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं दीपक रवानी। पॉल्यूशन से पूछे जाने वाले सभी प्रश्नों को आज हम देखेंगे जो हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। आसान होने के बावजूद भी बहुत से बच्चे इसे छोड़ आते हैं या गलत कराते हैं। इस वीडियो के प्रश्न को लास्ट तक देखिए ताकि आने वाली परीक्षा में आप पॉल्यूशन से पूछे जाने प्रश्न को अच्छी तरह से अटेम्प्ट कर सके और उसे गलत ना कर सके।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर जरूर कीजिए। और कोशिश कीजिए कि हर क्वेश्चन को टॉपिक वाइज पढ़ना शुरू कीजिए। जैसे यांत्रिकी, ऊष्मा, ध्वनि, प्रकाश, विद्युत चुम्बकीय, भारत का संस्कृति, भारत की लिपियाँ, उसके बारे में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हर चैप्टर बाय चैप्टर आप याद करेंगे तो वो क्वेश्चन टैली कर जाएगा। अगर मिक्सिंग एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो 10,000 20,000 जितना प्रश्न पढ़ लीजिए, आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। आप टॉपिक वाइज पढ़िए तो एक ना एक प्रश्न मिल जाएगा। जैसे आज पॉल्यूशन के बारे में हम जाने तो उसमें से 1-2 क्वेश्चन रहता है, अगर आप पढ़ लीजिएगा तो क्वेश्चन टैली कर जाएगा और उसे अटैम्प्ट कर पाइएगा। कोशिश कीजिए कि हर प्रश्न जो पूछे जाते हैं वो टॉपिक बाय ही आप याद करें। तो कोशिश कीजिए और ये वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी बच्चे इसे पढ़ सकें और परीक्षा में आसानी से प्रश्नों को अटैम्प्ट करें।